हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। ये वीडियो है तपोवन ऋषिकेश ट्रिप की, जो कि हम गए थे होली की छुट्टी पे। इस बार होली पड़ी थी फ्राइडे, यानी बनता है लॉन्ग वीकेंड। और ऋषिकेश दिल्ली एनसीआर से 4-4.5 घंटे की दूरी पे है, जो कि इसे बनाता है एक परफेक्ट वीकेंड डेस्टिनेशन। पर साथ ही हमें ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में रहना पसंद नहीं है, तो हम मेन ऋषिकेश के बदले तपोवन से लगभग 3-3.5 किलोमीटर ऊपर एक सीक्रेट वाटरफॉल वाले रिसोर्ट में ठहरे, जिसका नाम है ऋषिकेश वैली रिसोर्ट। हमारी जर्नी शुरू हुई फ्राइडे के दिन सुबह, यानी होली के दिन, जो कि आपको वीडियो में इतने सारे रंग बिरंगे चेहरे देखकर पता चल ही गया होगा। लॉन्ग वीकेंड होने के कारण बहुत भीड़ थी और बड़ी मशक्क़त के बाद हम तपोवन पहुँचे। ऊपर की चढ़ाई का रास्ता आसान नहीं है, तो अगर आप एक स्किलफुल ड्राइवर नहीं हैं तो यहाँ पे ना जाएं। हम गाड़ी बुक करके गए थे, लेकिन हमारा ड्राइवर जो है वो फंस गया था आगे जाके, और फिर रिसोर्ट के कुछ लोगों ने आके हेल्प की उसको गाड़ी निकालने में। और पूरे ऊपर तक गाड़ी कई बार जा भी नहीं पाती है, उसे नीचे ही रखना पड़ता है। तो इस बात का ध्यान रखें। रिसोर्ट वालों की गाड़ी आप यूज़ कर सकते हैं ऊपर नीचे जाने के लिए, और हर बार का वो 250 लेते हैं। 250 नीचे जाने का, 250 ऊपर आने का। ये सारे रिसोर्ट्स और कैंप जो आप देख रहे हैं, ये काफ़ी पार्टी टाइप लग रहे थे, बट हमारा रिसोर्ट काफ़ी पीसफुल था। ये देखिए, ये हमारी गाड़ी फंस गई थी और यहाँ पे ही फिर रिसोर्ट के लोगों ने आके हेल्प की। फाइनली हम रिसोर्ट पहुंच चुके हैं और ये है हमारे कॉटेज की विंडो का व्यू। हमारा कॉटेज सबसे ऊपर टॉप पे था और काफ़ी अच्छा व्यू था वहाँ का। इस रिसोर्ट में 2 नेचुरल स्विमिंग पूल्स हैं, जो कि वाटरफॉल के पानी को इकट्ठा करके बनाए गए हैं। नेचुरल वाटरफॉल वहाँ पे बहता है और उसका पानी जो है जमा किया जाता है। तो फर्स्ट डे हमें पानी थोड़ा सा मैला दिख रहा था, क्योंकि लोग होली खेल के शायद नहाने चले गए थे उस पर। बट सेकेंड डे वो पानी हमने देखा कि बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर वाटर है। तो आइए थोड़ा रिसोर्ट का व्यू देखते हैं। शाम को फिर हम निकले रिसोर्ट के आसपास क्या क्या है देखने के लिए। तो हल्का सा ट्रैक करके एक वाटरफॉल भी आता है, और एक काफ़ी लंबा ट्रैक है जो कि एक मंदिर की तरफ जाता है, और वो रास्ता भी उतना अच्छा नहीं है। तो हम उतना लंबा तो नहीं गए, लेकिन कुछ दूर तक हम गए दूसरे दिन। ये उनका नीचे का एरिया है, जहाँ पे आके आप अपना खाने का ऑर्डर दे सकते हैं। और इस टाइम पे काफ़ी भीड़ थी, तो उनकी कोई रूम सर्विस अवेलेबल नहीं थी, आपको नीचे ही आना होगा।
और साथ में मैं आपको ये बता दूं कि हम ऑलरेडी रिव्यूज़ पढ़ के गए थे कि इस रिसोर्ट में सर्विस उतनी अच्छी नहीं है। इनके रूम में कोई फैसिलिटी नहीं थी। हम अपना इलेक्ट्रिक केटल तक भी खुद लेके गए थे। तो इस चीज़ के लिए आप रेडी रहें। यहाँ की लोकेशन बहुत अच्छी है बट फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आपको एक लग्जरी टाइप की जगह पे रहना है तो यहाँ पे मत आइए। अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो हमने पे किया था 4500 पर नाइट, और यहाँ के ओनर ने खुद बताया कि ये चार्ज इन्होंने थोड़ा ज़्यादा कर रखा है। अदरवाइज़ नॉर्मल डेज पे इनका चार्ज 3500 है। ये है दूसरा दिन और देखिए कि पानी कितना क्रिस्टल क्लियर है। पता नहीं वीडियो में पता चल रहा है या नहीं, बट बिल्कुल क्लियर पानी था। दूसरे दिन हमने डिसाइड किया कि पहले थोड़ा ट्रैक करके ऊपर जाके देख के आते हैं। तो सबसे पहले ये वाटरफॉल आया और उसके बाद जितनी दूर तक रास्ता खुला था उतनी दूर तक हम ट्रैक करके गए। आगे थोड़ा आगे जाने पे थोड़ा जंगल वाला रास्ता हो जाता है, काफ़ी नैरो हो जाता है, तो वहाँ पे ये गांव वाले लोग जाने को मना कर रहे थे। तो हम जहाँ तक पॉसिबल था वहाँ तक ही गए। ये रास्ते में एक घर था जिसमें इन लोगों ने देसी मुर्गे पाल रखे थे। तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा वीडियो बना रहे थे और देख रहे थे। तो ओनर आ गए और हमने पूछा कि ये क्या आप सेल करते हो? तो उन्होंने बताया कि हाँ वो बेचते हैं नीचे रिसोर्ट के लोगों को, और नीचे तपोवन में। और काफ़ी सीधे सरल लोग थे ये। हमारा इंटरेस्ट देखते हुए इन्होंने हमें खाने पर भी बुलाया, जो कि हम बाकी बाद में नहाने के बाद यहाँ खाने गए थे। और ये अपनी पूरी खेती के बारे में भी बता रहे थे। देख के चलना ये प्याज है। अच्छा, और ये धनिया है आगे, इसमें फूल आ गई है ना, ये भी धनिया है, इसमें बीज उगाए जाते हैं। अच्छा। ये जैसे डालो धनिया पत्ते, हाँ ये तो धनिया तो दिख रहा है। ये भी प्याज है, ये पालक है, इसमें ये बीज उग गए हैं। अच्छा फिर ये हम निकालेंगे, फिर बीज बनाएंगे, फिर बोएंगे। अच्छा। और लेटस किधर है? लेटस इधर। अच्छा, वहाँ पे आ सकते हैं? हाँ उधर से। अच्छा ये मटर है। अच्छा। हाँ ये वाला चौला ही है, वो देखो ये वाला। ये क्या डाला हुआ है आपने? ये राख ये है। राख अच्छा राख, ये लगता है उसमें? लकड़ी का राख है, इसकी वो खाद बनती है ना। अच्छा खाना बनाते हैं उसकी राख डाल देते हैं। अच्छा, तो वो इससे खाद का प्याज काम अच्छे करता है होते क्या? हैं। अच्छा। अगर ये डालो तो इससे प्याज अच्छे होते हैं। अच्छा मक्की नहीं होती? हाँ हाँ, उसका है बना, बाजरा है। बाजरा मक्का मिला हुआ। अच्छा, चावल नहीं खाते ये लोग? नहीं, चावल नहीं खाते। उधर और भी मजबूत है। हे गाइस, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि उन फैमिली ने, हस्बैंड वाइफ जो कपल थे, हमें लंच पे इनवाइट कर लिया। तो अभी नहा धो के हम तैयार होके लगभग 12:45 हो रहे हैं, और 1 बजे उन लोगों ने हमें बुलाया था। तो हम लोग जा रहे हैं उनके घर खाने के लिए। उनके हाथ का बना चिकन
और चावल देसी और मुर्गा। देसी मुर्गा मेरे हस्बैंड की तो मतलब एकदम इतना खुश है वो देसी मुर्गा सुन के। चलिए ये ट्रैकिंग करके जाना पड़ रहा है। वाली का हाथ से हाँ, बना हुआ। ऑथेंटिक लोकल पहाड़ी अगर कोई स्टाइल होगा बनाने का तो उस तरीके से वो लोग बनाएंगे। तो मिलते हैं उनके घर पे। आ गए हम लोग। हेलो। चढ़ाई हाँ हाँ खाना बहुत ही सिंपल चावल और तरी वाला चिकन था, लेकिन बहुत टेस्टी था। और उन्होंने हमारे साथ नहीं खाया क्योंकि वो अपने बच्चों के स्कूल से आने का इंतज़ार कर रही थी। क्या पानी का साग। शाम को हम लोगों ने डिसाइड किया कि नीचे ऋषिकेश जाके लक्ष्मण झूला वगैरह या उसके आसपास के कैफ़ेज़ हैं तो नीचे थोड़ा सा घूमा जाए। तो रिसॉर्ट की गाड़ी ने हमें नीचे छोड़ दिया और उसके थोड़ी ही दूर पे अंदर गली से लक्ष्मण झूला का रास्ता था। ये देखिए पहुंच चुके हैं लक्ष्मण झूला के नज़दीक। और नीचे ऋषिकेश में इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि हमारी हिम्मत नहीं हो रही थी कि हम ज़्यादा घूमें। तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि कोई अच्छा सा कैफ़े देख के बैठते हैं, और कैफ़े से भी बहुत भीड़ थी। तो फाइनली हम गंगा व्यू कैफ़े में बैठे और यहाँ पे भी हमें थोड़ा वेट करने के बाद सीट मिली। काफ़ी अच्छा व्यू था यहाँ का और पूरी शाम हमने यहीं स्पेंड की। यहाँ से आपको गंगा आरती भी देखने को मिल जाएगी। रात को हमें रिसॉर्ट में देखने को मिला होली पूर्णिमा का खूबसूरत नज़ारा। तो अब आ गया है वापस लौटने का दिन और हमारी कैब थोड़ा सा लेट थी, तो मॉर्निंग का टाइम हमने रिसॉर्ट में स्पेंड किया और उसके बाद नीचे जाके ही हम कैब का वेट कर रहे थे। और वेट करने के लिए हम गए इस कैफ़े में, द 3C कैफ़े, जो कि बीटल्स की जो ऋषिकेश के साथ जो कनेक्शन है उनके बीटल्स आश्रम का, उसकी जर्नी को उन्होंने पूरा पिक्चराइज़ किया हुआ था। और इसके आगे हमारी कैब आ गई और फिर हम वापस आने लगे गुड़गांव की तरफ, जो कि मैंने पूरा शूट नहीं किया है। तो ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।